गुड इवनिंग फ्रेंड्स, व्यूवर्स, नमस्कार। बहुत 2 दिन हो गए वीडियो नहीं डाला है। बाहर बहुत बारिश हो रही है, ज़ोरदार बारिश चल रही है और इस बारिश में बच्चे बहुत ही बीमार गिर रहे हैं। सर्दी खांसी, बहुत सारी जगह में डेंगू का बुखार भी फैल रहा है। तो ये मेरी छोटी वाली को भी बहुत सर्दी हो रही है। हाँ देखो, खांस रही है। तो उसके लिए सर्दी का दवाई, आयुर्वेदिक सर्दी का दवाई आज आपको मैं बताने वाली हूँ। देखो कैसे सर्दी हो गई है मृदुला को। तो आपके लिए एक घरेलू नुस्खा दे रही हूँ, जिसमें आपको बहुत ही किचन के डेली यूज़ में मिलने वाले चीज़ें होंगी, जिसे आप यूज़ करके दवाई बनाकर बच्चों को पिला सकते हैं। सर्दी की दवाई है। देखिए, ये घर के किचन में रोज़ मिलने वाले सामग्री है। 2 लहसुन, ये छोटा कांदा है। अगर आपके पास छोटा कांदा अवेलेबल नहीं है किचन में, तो आप जो रेगुलर कांदा ओनियन यूज़ कर रहे हैं वो भी थोड़ा सा यूज़ कर सकते हैं। ये है ओवे का पत्ता। बहुत से घर में आजकल ओवे का पत्ता इजीली मिल जाता है। तो ये मेन इंग्रेडिएंट है इस दवाई का। ओवे के पत्ते से इजीली बच्चों की सर्दी चली जाती है, बहुत ही जल्दी। आप 3 दिन लगातार ये पिला दीजिए, बच्चों की सर्दी गायब हो जाएगी। काला मिरी, मैं फिर से बताती हूँ। थोड़ा सा काला मिरी, 2 लहसुन, छोटा कांदा या नॉर्मल एक कांदा भी ले सकते हैं, 2 ओवे का पत्ता लिया है। ये सब को आपको मिक्सर में पिसाना है। ये मिक्सर में पिसाते वक्त आपको सूंठ पाउडर इसमें ऐड करना है। सूंठ पाउडर ये सर्दी आसानी से खींच लेता है। तो अगर बड़े लोगों को अगर सर दर्द भी होगा, ये सूंठ पाउडर को आप थोड़ा सा पानी में मिलाकर सर पे भी लगा देंगे तो सर्दी निकल जाएगा। इसका धुआं गरम करके इसका धुआं भी ले सकते हैं नाक से। और बच्चों को दवाई में ये जो मिक्स करेंगे इंग्रेडिएंट्स, ये जो सारे सामान हम मिक्स करेंगे, इसमें ये थोड़ा सा डालना है। ये पाउडर मिक्सर में ये सबको मिलाकर इसका जूस निकालकर आपको घर में अगर मध है या गुड़ है उसमें मिलाकर बच्चों को देना है। आप गुड़ दे सकते हैं, गुड़ में मिक्स करके, या मध में मिला सकते हैं। तो मैं अभी आपको ये मिक्सर में पिसा कर दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, आप या तो मिक्सर में पिसा सकते हैं, या तो घर में अगर ये है आपके घर में ये शेप में, या किसी के घर में, मोस्ट ऑफ सबके घर में ये अवेलेबल रहता है, तो ये अगर आप कूट कर डालेंगे तो ज़्यादा इफ़ेक्टिव होगा। आप देखना, पहले के ज़माने में यही था, सबके घर में मसाले इसी बर्तन में, बड़े छोटे बर्तन में पिसा कर डालते थे तो खाने में टेस्ट आता था। उसी तरह ये दवाई अगर आप इस तरह से कूट कर अगर डालेंगे, बनाएंगे, तो आपको जो उसका इफ़ेक्ट है वो और अच्छी तरह से आएगा। ये अभी काला मिरी का पाउडर कर दिया है। इसी तरह से छोटा कांदा और लहसुन को आपको कूटना है। अगर आपके पास छोटा कांदा नहीं है तो मैं फिर से आपको बता दूं, आप जो नॉर्मल जो कांदा है उसका आधा ले सकते हैं। और ये 1 गिलास पानी, ग्लास की क्वांटिटी आपको बताती हूँ। नॉर्मल जो घर पे आपका 1 गिलास पानी है, ये पानी को आप गर्म करने रख दीजिए इस तरह से। और ये जो आप पिसा देंगे, जो कूट देंगे, इसको पानी में डालकर आपको उबालना है। कम से कम 5 मिनट आपको अच्छा उसका जूस फ्लेवर निकलने तक का आपको उसको पानी में उबालने डालना है। ये कांदा, लहसुन, ओवा का पत्ता और काला मिरी ये पूरा चला गया पानी में। इसमें हमने ऐड किया है 1 चम्मच सूंठ और
क्योंकि बच्चे पियेंगे, ऐसे ही आप दोगे तो पियेंगे नहीं, तो मीठे के लिए एक गुड़ डाला है। अगर गुड़ आपको नहीं जम रहा है तो आप इसको छलनी से निकाल कर मध मिलाकर भी दे सकते हैं, पर गुड़ डाल के अगर आप उबालेंगे तो ज़्यादा अच्छा उसका फ्लेवर हो जाएगा। इसे अभी हमें उबालने छोड़ना है 5 मिनट तक। देखिए फ्रेंड्स, ये कैसे उबल रहा है। इसे हमें अच्छी तरह से 5 मिनट तक उबालने छोड़ना है, ताकि इसका जो छोटे कांदे का, लहसुन का, काला मिरी का और ओवे के पत्ते का जो रस फ्लेवर होता है वो अच्छी तरह से पानी में घुल जाए। और फिर इसे हमें थोड़ा ठंडा करके छलनी से निकाल कर छोटे ग्लास में बच्चों को पीने देना है। बड़े भी पी सकते हैं, बच्चों के लिए ये ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। आप ये 3 दिन सलग देते रहिए, देखिए बच्चों की सर्दी खांसी तुरंत निकल जाएगी। फ्रेंड्स, ये देखिए अब ये रेडी हो गया है और इस तरह से ये छलकर इस तरह से ये ग्लास में जूस बना दिया है। आपको बस ये जो जूस है थोड़ा थोड़ा करके बच्चों को देना है, बड़ों को पीने बोलना है। ये 3 दिन आप ट्राई कीजिए और फिर इसका इफ़ेक्ट देखिए। ओके, आज का ये दवाई वाला वीडियो कैसा था? आयुर्वेदिक दवाई है ये, घरेलू। इसका शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए कि ये मेडिसिन कितना इफ़ेक्टिव था। और इसमें आपको अगर कुछ नहीं भी समझा होगा तो आप मुझे क्वेश्चंस पूछिए। ओके, टिल देन बाय। मृदुला बाय करो। बाय बाय। मृदुला अभी निकल गया। अब मृदुला दवाई पी चुकी है और ये मृदुला का सर्दी भी कम हो रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए, कमेंट भी कीजिए। ओके बाय, थैंक्स व्यूअर।